A cough lasting 2 weeks is never normal. So if anybody has cough, किसी को भी खांसी है जो 2 हफ्ते से ज़्यादा चल रही है, हमारे देश में, इन आर कंट्री, इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू रूल आउट ट्यूबरक्लोसिस। ट्यूबरक्लोसिस एक ऐसी बीमारी है जो इस देश में बहुत कॉमन है, अभी भी ट्रीटमेंट बहुत अवेलेबल है उस चीज़ के लिए, बट जितनी जल्दी उसको पकड़ा जाए, दी अर्लियर वी कैन डायग्नोज दिस डिजीज, द बेटर वी कैन ट्रीट इट। So if you are having cough which is lasting more than 2 weeks, along with that you are having sputum, मतलब बलगम आ रही है, कोई फीवर आ रहा है, खांसी में खून आ रहा है, तो जल्दी ही अपने डॉक्टर को कंसल्ट करिए और अपने टेस्ट कराइए। टीबी इज ट्रीटेबल, जितनी जल्दी इसका डायग्नोसिस बन जाए द बेटर।